एक गांव में साहूकार साहूकार नहीं रेवा, ब्याका दो टाबर रेवा। बेटा का दूजा गांव खिलावा और बेटी ना गांव में ही देवा। एक दिन सगा का जीवन छूटन होने के बाद बहू रानी बर्तन बांटा घासकर खरकटो पानी उछाल बना जाओ तो पाड़ोसन पूछा, बिन्नी बिन्नी काई जिम्या। जना बहू रानी बोला कि बासी तिरबासी जिम्या। दूजे दिन बहू रानी फिर बर्तन बांटा घास कर खरकटो पानी उछालना जावा तो ससुरो दरवाजा का आड़ो खड़ो रेवा और पाड़ोसन पूछा, बिन्नी बिन्नी काई जिम्या। तो बा बोला कि बासी तिरबासी जिम्या। वो ससुरो खड़ो रहकर सुनते रहे। दूसरे दिन ससुरो आपका लुगाई ने बोला कि आज अपना घर मेहमान आने वाला है, खीर खांड की रसोई बनाओ। सासू जी पूरी रसोई बनावा और ससुरा जी ने बोला, बुलाओ था का मेहमान आना। तो ससुरा जी बोला, आपा ही मेहमान हाँ, 4 थाळ्या 7 पुरसो। सासू चारू थाळ्या 7 पुरसा और तो भी ससुरा ने की सच्ची लखावा कोनी। ससुरा आपकी थाली बहू का आगा करा और बहू की थाली आप लेकर जिम लेवा। बहू रानी फिर बर्तन बांधा घासा खरकटो पानी उछालन जावा तो पाड़ोसन पूछा, बहूरानी काई जिम्या। जरा बाबला बासी तिरबासी। ससुरो सगळी बाता सुनतो रेवा। ससुरो बहूरानी ने बोला, बिन्नी आज तो खीर खांड की रसोई बनी, म्हारा सामने की थाली थाना दियो और थाकी थाली म लेकर जिमो। थे पाड़ोसन ने यान क्यों बोला कि बासी तिरबासी। जना बहूरानी बोला, थाना बोलू थाना रीसाई, थाका बेटा ने रीसाई। थाका बेटा की कमाई कोनी, थाकी कमाई कोनी, थाका बाप दादा की कमाई है, म्हारा तो बासी तिरबासी है। यो बाता सगळी बेटो भी सुनतो रहेवा। बेटा ना थोड़ी रीस आ जावा और बेटो बोला, बाप ना भाईजी मैं 12 कमावाना जाऊँ। जना बाप बोला, बेटा आपने तो 7 पीढ़ी खावा जितो धन है, तने 12 कमावाना जाने की ज़रूरत को नहीं है। वो आपका माँ ना बोला, माँ मैं 12 कमाने जाऊँ। माँ बोला, बेटा आपने तो घन ही है, धन घन ही आगे दियो पाछो पड़ा है, तो तने 12 कमावाने जाने की ज़रूरत को नहीं, पण बेटो जिद पड़ जावा। और आपका बाप ने बोला, भाईजी मैं कमा कर लेकर आऊँ और थे है ना आया गया ना धान कन को घाली जो, गरीबा को मदद करी जो, मंदिरा में दान दक्षिणा दीजो। और माँ ने बोला कि माँ थे भी है ना घर की स्तु मती बुझवा दीजो, चूल्हा की बुझे तो दिया की रेबा दीजो, दिया की नींद तो चूल्हा की रेबा दीजो। और आया गया ना छाछ को पानी खा लीजो। पर एक दिन चूल्हा की बुझ जाव, दिया की नींद जाव, जना बहू रानी पाड़ोसन कटे जाव स्तु लाभाना। जना पाड़ोसन की लुगाया सगी जना चौथ माता को व्रत करती रहेवा। तो बोले कि वो चौथ माता को व्रत करे सो काई हुआ। तो बोले अन्न हुआ, धन हुआ, लाश लिचली में हुआ, निपुत्रा न पुत्र बिछड़ा न मेड़ो। जना बा बोला मारा सगड़ो ही है पण बिछड़ा न मेड़ो कोनी बोला। तो बोला यो कब करनू भरत बोल का बा बौरा नहीं पूछे। जना कही कि सगी लुगाया बोला, तू यान कर बोला कि है ना रोज थारा कुकू का डब्बी में एक चावल नाक दे, 3200 चावल आवा भी तू चौथ माता को व्रत कर लीजिए। पर बा बोला कि है ना हमारी सासू तो है ना रोज है ना 3 टाइम की रसोई देवा जिम्बाना, पर चौथ का दिन 4 टाइम की रसोई देवा। बाया नहीं करा, रोज एक चावल नाका, जिस दिन 3200 चावल आओ चौथ माता की पूजा कर लेवा। सुबह की रसोई बा पिन्यारी ने दे देवा और पिन्यारी करूँ किराना का दुकान सु हल्दी अगाड़ो सगो सामान पूजा को मंगा लेवा। और दूजा पहर की रोटी बा उठाना में गाड़ देवा, तीजा पहर की रोटी बा पाड़े ने खिला देवा, चौथा पहर की रोटी बा महल में ले जाकर रख देवा। शाम होता ही चौथ माता की पूजा कर चांद ना रख देवा और जिम लेवा। यान करता करता 12 ना 12 24 बरस हो जावा। गणेश जी और चौथ माता ना भी बहू रानी की चिंता हुआ कि अगर आपा ही बहू रानी ने नहीं टूटिया तो कजू आपा ने कोई को नहीं पूछा। पचा है ना भी साहूकार का बेटा का सपना में विनायक जी जावा और बोला, तेरा 12 ना 12 24 बरस हुई गया है, तू थारा घर का मिलखाना मिले न जा। वो बोला, घर का मिलखाना क्या न मिलूँ, मारा 16 मन सूत उजेड़ो पड़े है। जना विनायक जी महाराज बोला, तू सुबह का नहा धोए तिलक छापा करके गादी पर बैठ जा, देवाड़ा दे दे लेबाड़ा ले जाई, थारा 16 मन सूत सुलझ जाई। साहूकार को बेटो दिन घास नहीं उठा। कोई ने बोला मारो सपनो आयो, कोई बोला सपनो कदई साची रेवा काई, और कोई बोला काई मालूम साची हो जावा। तो वो भी सोचा कि काई मालूम मारो सपनो साची हो जाओ। तो नहावा धोवा तिलक छापा कर विनायक जी को नाम लेर गादी पर बैठ जाओ, बिको 16 मन सूत सुलझ जावा। और वो सगो पोटली बांधकर आपका घर के लिए निकला। जना वो घर करने लिए निकला तो 12-12 कोस की उजाड़ी में लाए लागेड़ी रेवा। बट एक बूढ़ो साप आपका जीव का कटाड़ो वो बिकंदर बड़बाना जावन लागा। यो बिना टुचकारो करके बाजू कर देवा। जना भी साप न रीस और साप बोला, म है ना मारा जीव सु कटाड़े हो, मैं बड़बाना जावो हो, पर तू मने बचा लियो, अब मैं तना नक्की डसू। जना साहूकार को बेटो बोला, तू मने डस लीजिए पर मारा घर का मिनखाना मिलवा दे बोला। जना वो बोला, तू घर जाई तारा माँ बाप सु बात और करी बोला, जार थारा महल में सो जाई बोला पलंग पर, मैं तना क्या डसूँ बोला। वो बोला, जना मैं महल में जार सोऊं, जना मारा लुगाई की चोटी नीचे नाक दूँ, तू बिको पर सु चढ़ कर आ जाई जा।
और મને ડસ લીજે ઘરે આવો બેટો माँ बाप सगा जना घना राजी हुआ पर बेटो की बोला कोनी चाला कोनी लापसी चावल की रसोई बनावा जिम चूट लेवा और बेटो जरा आपका महल में बैठ जावा बिकी लुगाई 32 लक्षणी रेवा धनी का मन माइलो सगो पिछान लेवा और भाभी सातों पत्त्या पर 7 चीजा रख देवा और जार धनी का साथ चौपड़ पासा खेलती बैठ जावा। रात हुआ 12 बजा नाग देवता फूफू कर कर आवा और पहली पक्ति पर पाँव रखा ठंडी वाळू रेत बिछाड़ी रेवा बीको पर खूब लूटा बोला ठंडी वाळू रेत बिछा बाड़ी थारो अमर सवाग रही जा खातो तो कोनी पण बसना को बांध्यो खाऊं। दूजी पक्ति पर गादे बिछाड़ी रेवा बीका पर अंतर की सुवास रेवा वे गादे में खूब लूटा और बोला हे गादे बिछा बाड़ी थारो अमर सवाग रही जा खातो तो कोनी पण बसना को बांध्यो खाऊं। तीजा पक्ति पर फूला को छाबड़ो रेवा बीमा खूब लूटा बोला हे फूला को छाबड़ो रख बाड़ी थारो अमर सवाग रही जा खाते तो कोनी पण बसना को बांध्यो खाऊं। चौथा पक्ति पर दूध को बाट को रहो दूध का बाट का मसू गटगट दूध पीवा और बोलो दूध को बाट को रखवाड़ी थारो अमर सवाग रही जा खातो तो कोनी पर बसना को बांध्यो खाऊं। पांचवा पक्ति पर दही को बाट को रहो दही का बाट का मसू ठंडो ठंडो दही पीवा और बोला हे दही को बाट को रखवाड़ी थारो अमर सवाग रही जा खातो तो कोनी पर बसना को बांध्यो खाऊं। छठा पक्ति पर लाडू को छाबड़ो रेवा लाडू का छाबड़ा मसू गटगट लाडू खावा और बोला लाडू को छाबड़ो रखवाड़ी थारो अमर सवाग रही जा खातो तो कोनी पर बसना को बांध्यो खाऊं। सातवा पक्ति पर जानी भी बाटका में मुंडो घाला बीको मुंडो खारो हो जावा बीमा नमक रखेड़ो रेवा साफ समझ जावा अब हमारो काल आई गयो है। विनायक जी और चौथ माता चांद भगवान करने जावा बोला थाना अब उजाड़ो करनो पड़ी बोला दिन भर बा भाका वास्ते भूखी रहती पर रात की टाइम का 2 घड़ी थाका वास्ते भूखी रहती। चांद भगवान उजाड़ो कर चौथ माता बना ढाल विनायक जी बना तलवार और बेकी तीक्ष्ण धारा भी सांप का लागा और सांप मर जावा। दिन निकला और बेटी आवा गाँव मसू बोला माँ माँ भाई आयो न रात का तो बोला भाई आयो तो सही पर वो कोई न बोलियो न चालियो ऊपर जाकर सोई गयो तो भाई न जाकर उठा बहन जब पकता चढ़न लागा तो देखा तो खून की नदी बेड़ी है बा जोर जोर से रोवन लागा बोला माँ माँ भाई जी आपना तो भाई ना कोई मार दिया बेरी दुश्मन। हाको सुनकर लुगाई ऊपर से बोला बेरी अपना बेरी दुश्मन मरया ते है ना पकत्या धो माना बाजा गाजा सु सामा लेव सगळी पकत्या धोई दुपा के साफ कर बेना बाजा गाजा सु सामा लेवा। बेटो पचा आपका माँ ने बोला माँ माँ मैं गया पचा तू आया गया ना छाछ को पानी घाली कि नहीं बोलकर बोला दान धर्म करी कि नहीं बा बोला बेटा मैं पहली तो सगड़ो करती बोला पर थारा गया पचा की कौन करी। वो आपका पिताजी ने पूछा भाई जी थे काई करे गरीबा की सेवा करे कि नहीं मंदिर में दान दक्षिणा दिया कि नहीं। वो बोला बेटो तू थो जब तक तो मैं सगड़ो करे तू गया पचे मैं भी सगड़ो बंद कर दियो। लुगाई टुचकारो करा तो जना सासू बोला तू काई करी बोला मैं चौथ माता को व्रत करी। जना सासू बोला तू न्यारी चौथ माता को व्रत करी बोला मैं रोज़ तो तना 3 टाइम की रोटी देती पर चौथ के दिन मैं तना 4 टाइम की रोटी देती बोला। तो बा बोला बाजू में किराना दुकान में मैं सुबह की रोटी पिन्यारी न देती और बाजू में है ना किराना को सगो सामान मंगाती हराड़ी अगाड़ो पान फूल सगड़ो मंगाती बोला। दूजा पहर की रोटी मैं ओठ्याना में गाड़ देती जाकर ओठ्याना में उखेर कर देखा तो रोटिया का काई बोलता सोना का चक्कर हो जावा सब्जी भाजी का हीरा मोती हो जावा। तीजा पहर की रोटी में पाड़िया न खिला देती पाड़िया न पूछे तो पेप का फूल खिर जा। चौथा पहर की रोटी में अपना महल में रख देती चौथ माता की पूजा करती और चांद न रख देकर जिम लेती बोला। तो ही सासू ने सच्चू लखावा कोनी। सासू बोला कि ओ मारो लोहा को साखड़ो अगर सोना को हो जाई तो तू सच्ची थारी चौथ माता सच्ची या आपका विनायक जी और चौथ माता का पगा पड़ा और आपका हाथ पग मसलन लागा। जना चौथ माता और विनायक जी बोला जा थारा सासू ना बोल लोहा को साखड़ो सोना को ही गयो। जरा आकर सासू ने बोला सासू जी लोहा को साखड़ो तो सोना को हुई गयो बोला। वो सासू जाकर देखो तो सासू ना खूब मन आनंदित हुआ और उठकर बहू का पगा लागन लागा। जना बा बोला कि सासू जी चिड़ा को पानी कटे मंगरा चढ़ा कहीं थे लागो चौथ माता विनायक जी का पगा और मैं लागा था का पगा। हे विनायक जी महाराज चौथ माता अभी बहू को सत राखे हो जान सगड़ा को राखी जो घटती की पूरी करो पूरी की परवान करो भूली चुकी माफ़ करो।